आपको डुबाने के लिए कुछ ऐसे लोग हमेशा तैयार रहते हैं जिनको तैरना आपने ही सिखाया होता है। और जब लोग आपको डुबा नहीं पाते तो आपके पीठ पीछे आपकी इमेज पर कालिक पोती जाती है। देखो, जब औकात नहीं होती है ना आदमी की लड़ने की आपसे, तो आपके पीठ पीछे आपको बुरा साबित करके आपको बर्बाद करने की साजिश होती है।